वेलकम टू माय चैनल गाइस। हम पूरे हैं 10 जने, अभी तो 9 ही हैं। गाड़ी में बैठे हैं, आप हमें देख सकते हैं। ये देखिए पीछे चेक कर ली, सबने मास्क लगाए हुए हैं। हम एकदम सावधानी से जा रहे हैं। कहाँ जा रहे हैं ये तो हमें पता नहीं, पर जहाँ पे जा रहे बस जा रहे हैं। आप बस हमें फॉलो करते रहे, हमारे चैनल को लाइक कर दीजिए, कमेंट कर दीजिए। अभी कहाँ जाना है हमने? ये दीदी हम जाने हैं बर्ड पार्क। आप क्या बैठे हैं ना? ये साइड में पार्क करना है। गाड़ी आ रही थी, मैं यहाँ चल झूठा। तो ये है बर्ड पार्क और बड़ी अच्छी वीडियो बनी है। देखो वीडियो उसने स्नैप पे ना व्हाट्सएप पे भेजी, ठीक है? Turns to sun rays and on we'll go through the wastelands, through the highways and on. वो यहाँ पे भी देख कितना प्यारा है ये। वीडियो है, वीडियो बनी है, चल आगे वीडियो बन गया। कौन है? कहाँ से आते हैं? चलो वीडियो बन रही है, चलो बाय करो सबको। इंडिकेटर कहाँ दिख रहा है? तेरे चश्मों का इंडिकेटर। ये इंडिकेटर है। थप्पड़ ऐसा मारूंगी ना खींचा के। शो मी शो में वन शो मी शो में वन शो मी शो में। बल्ले बल्ले ती शावा शावा पियो पियो ती कावा कावा। खींचो ना। अच्छा वीडियो बन रही है। वही मुझे पता। भाई मारो मुझे, मारो मारो मुझे, मारो मारो। नहीं ये मजाक हो रहा है, एक सेकंड यार, मजाक हो रहा है। सैंडिया विकेट हेयर। मैं भी आ गई। यहाँ पे फोटो खींचो। मैंने कभी नाच नहीं किया, मेरी फोटो तो हमेशा ही अच्छी कंट्रोल कंट्रोल उदय आती है। हाय राम, मेरे तो सिर में इतनी पेन हो रही, मैं क्या बताऊं, चश्मा लगा के ज्यादा अच्छी लगूंगी मैं। समझ रहे हो? समझ रहे हो? आप समझ रहे हो ना? ओह माय गॉड, खाना चाहिए यार। मेरे को ना दवाई खानी पड़ी, मेरे सिर में बहुत पेन हो रही है। सच में फोटो खींच यहाँ से, सच में वहाँ से